हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं? मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर लेनोर खुशी आजाब और आज हम बात करने वाले हैं एक टैबलेट की, जिस टैबलेट का नाम है टैबलेट एलेग्रा 120 mg। एलेग्रा 120 mg इज़ वन टाइप ऑफ एंटी हिस्टामाइन टैबलेट। दोस्तों, एंटी हिस्टामाइन टैबलेट है ये, जो ईचिंग या रिएक्शन या एलर्जी में ये यूज़ होती है। और इसका कंटेंट जो है वो फेक्सोफेनेटिडीन है। और इसके जो कंटेंट्स है या जो इसका जो मात्रा है वो 80 mg में मिलता है, 120 mg में मिलता है और 180 mg में भी ये मिलता है। मोस्टली वी यूज़ एलेग्रा 120 mg। दोस्तों, एलेग्रा जो है ये बहुत ही एक एक्सीलेंट टैबलेट है। दोस्तों, अगर आपको किसी प्रकार का एलर्जी है, एनाफिलेक्टिक रिएक्शन आया है, या फिर आपको ईचिंग हो रहा है, या फंगल इन्फेक्शन है, इस प्रकार के अलग अलग प्रकार की इन्फेक्शंस में जो है ये हम जो टैबलेट है, इस टैबलेट का नाम है एलेग्रा 120 mg, ये यूज़ करते हैं दोस्तों। और ये बहुत ही एक्सीलेंट टैबलेट है। अगर एडल्ट पेशेंट है तो 120 mg ओडी डेली 1 दीजिए, और पीडियाट्रिक पेशेंट है तो 80 mg डेली 1 भी इसको दिया जा सकता है, जो कि एडोलसेंट है। और इसका एक सिरप फॉर्म में भी मिलता है, एलेग्रा सिरप फॉर्म, जो कि बच्चों में हम यूज़ करते हैं 5 ml ओडी या 5 ml बीडी। आप इसका डोज जो है बच्चों को अकॉर्डिंगली उनके कंडीशंस के हिसाब से दे सकते हैं। सर्दी में, खांसी में, एलर्जी में, एनाफिलेटिक रिएक्शंस में, अलग अलग प्रकार में ये एलेग्रा 120 mg या एलेग्रा सिरप ये यूज़ होते हैं। एक्सीलेंट रिजल्ट मिले। थैंक यू वेरी मच।